खांसी खांसी खांसी, जुकाम जुकाम जुकाम, हम परेशान, जनता परेशान। आज मेरे साथियों, मैं इस तरह इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये मौसम बरसात का मौसम है, जिसमें कि खांसी और जुकाम का बहुत बड़ा बोलबाला है। और इस बोलबाले को ध्यान में रखते हुए हम परेशान हैं। छींक भी आ रही है, बुखार भी आ रहा है, खांसी भी आ रहा है। तो इसके लिए तो मैं यही कहूँगा मेरे साथियों कि आप जितना से जितना हो सके आप बचें, और थोड़ा सा स्नान स्नान में भी गर्म पानी का प्रयोग करें, नहाते समय गर्म पानी का प्रयोग करें। और मैं तो नहीं कहता कि सारी जनता च्यवनप्राश खाए, क्योंकि च्यवनप्राश ऐड तो मैं नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं कहूँगी यदि आप च्यवनप्राश की कैपेसिटी रखते हैं, फाइनेंशियल कैपेसिटी रखते हैं, तो आप च्यवनप्राश खा सकते हैं। और नहीं तो ये मैं कहूँगा कि आप शहद ले लें, किसी भी कंपनी का शहद ले लें, 2 चम्मच शहद ले लें। और मरीच, गोल मरीच जो होती है, इसके 2 3 4 ज़्यादा से ज़्यादा दाने के पाउडर आप ले लें, और उसको शहद में मिला लें कटोरी में, और मिला करके फिर इसको चाटें, सुबह शाम चाटें। शुरुआत में 3 टाइम चाट लें, 2 चम्मच शहद और 4 मरीच के पाउडर। ऐसे दोपहर में भी, ऐसे शाम को भी 2-3 दिन चाट लें, आपको बहुत आराम होगा। और इसी के साथ मैं कहूँगा कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने साथियों में शेयर करें। मैं कहूँगा ज़्यादा से ज़्यादा लोग मिलकर सब्सक्राइब करें रामेंद्र कुमार सिंह को। गुड मॉर्निंग, गुड इंडिया।